राम के बिना पूछने लक्ष्मण कहे कि अब जनक जी आप क्या बोल रहे हैं, धरती को 3 बार उलट पुलट कर दे। रामचंद्र सोचे कि साला ये है बल साली, ये उल्टा पुल्टा करके को समझा के धनुष तोड़ देगा, सीता का बियाह हो जाएगा तो हमारा माल जो देखे है कल है वो तो फेल हो जाएगा। अपने आप को कमाल। भाई हालत खराब हो गई है यार ट्रेन पे। कल रात में 2 बजे चली है ट्रेन स्टेशन से। कितने टाइम हो रहे हैं अंकल जी? 1:30 बज रहा है। और अभी 1:30 बज रहे भाई, अभी तक दिल्ली भी क्रॉस नहीं हुआ, कानपुर भी नहीं पहुंचा हूँ मैं। ऑनलाइन दिखा रहा है कि रात में 1-2 बजे पहुंचाएगी। भाई कैसे होगा, पूरा दिन ट्रेन पे, कल भी आज भी। ब्रश भी नहीं लाया, कुछ नहीं। यहाँ पे एक अंकल बगल में सोए भाई, बहुत खराटा ले रहे हैं। इरिटेट हो गया, पूरा इरिटेट हो गया। पूरा दिन बर्बाद। चलो पढ़ाई करता हूँ ट्रेन पे ही। से हम शादी करेंगे, कोई धनुष नहीं तोड़ा। तो अंत में राजा जी जनक जो हैं कह दिए कि धरती वीरविहीन हो गया। अब मान ले कि धरती वीरविहीन हो गया। लक्ष्मण जी भी बोले कि जनक जी क्या बोलते हैं, धरती को हम 3 बार पलट दें। रामचंद्र बोले सोचे इसमें इतना क्षमता है कि धरती को 3 बार पलट देगा, ये धनुष क्या चीज है। लेकिन उसके पहले क्या हुआ था, एक दिन पहले कि राम देखे सिया को, सिया राम को, राम देखे सिया को, सिया राम को, चारों अखियां मिली की मिली रह गई, देख कर राम जी को जनक नंदनी, देख कर राम जी को जनक नंदनी, बाग में बस खड़ी की खड़ी रह गई। मन राम और सीता में पहले नैन मटक्का हो चुका था। यहाँ राजा जनक कह दिया कि धरती वीर विहीन हो चुका, इस पृथ्वी पर कोई वीर नहीं। राम के बिना पूछने लक्ष्मण कहे कि अब जनक जी आप क्या बोल रहे हैं, धरती को 3 बार उलट पुलट कर दे। रामचंद्र सोचे कि साला ये है बल साली, ये उल्टा पुल्टा करके को समझा के धनुष तोड़ देगा, सीता का बियाह हो जाएगा तो हमारा माल जो देखे है कल है वो तो फेल हो जाएगा। अपने आप को कमांड करके मन के उथल पुथल रोक के उनका मन में। सो गाइस पूरे 1 दिन हो गया ट्रेन पे मेरा, पूरे 1 दिन। कल इस टाइम पे मैं स्टेशन पे ट्रेन का वेट कर रहा था, शायद इस टाइम पे ट्रेन आ चुकी थी, डॉकयार्ड में लगी थी। और अभी आज सुबह में मेरे को 6 बजे पहुंच जाना चाहिए था, पर अभी तक मैं ट्रेन में ही हूँ। कुछ करने को नहीं है, नेटवर्क नहीं है, समझ नहीं आ रहा, बस यही है करने का। पढ़ाई भी करने का सोच रहा हूँ पर नहीं हो पा रहा है, बहुत आवाज़ हो रहा है। देखता हूँ थोड़ी देर में। चलो सी यू।
भाई कंपटीशन लगा रही है और ये दोनों ही कंपटीशन पे हैं। ये भाई साहब जीत रहा है। यस आदमी कैसे सोए भाई। तो गाइस फाइनली आई एम इन माय टाउन। मैं आ गया सुबह सुबह। कितने बज रहे हैं? सुबह सुबह 11 बज रहे भाई। पूरे 2 दिन, लगभग 2 दिन मेरा ये ट्रैवल कटा भाई। हालत ख़राब हो गई है। एसी का था फिर भी हालत ख़राब हो गई। चलो मैं आपको अपना रूम दिखाता हूँ। मेरा ओरिजिनल रूम क्या है ये देखो। यहाँ मेरा सिंगल बेड, ये मेरा सामान मैंने रख दिया। ये मेरा खूबसूरत सा रूम। चलो सी यू। अब तो मैं सोऊंगा। आप मेरे आंखों में देख सकते हो मैं सोऊंगा। सी यू।